दोस्तों, गर्मी हो या फिर चाहे सर्दी, ऑफिस का एसी हर वक्त चलता रहता है। ऐसे में जिन लोगों को दिन भर एसी के सामने बैठने की आदत होती है, उन्हें या तो सर्दी जुकाम या फिर बुखार होने की संभावना बनी रहती है। आजकल हर ऑफिस में एसी लगा हुआ है, इसीलिए आपके लिए इससे बचना नामुमकिन है। एक रिसर्च के अनुसार आपको आराम पहुंचाने वाला एसी आपके स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। एसी हमारे आसपास एक आर्टिफिशियल टेम्परेचर बनाता है जो हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही खतरनाक होता है। तो अगर आप बार बार बीमार पड़ते हैं तो उसका यह बहुत बड़ा कारण है कि आप लगातार एसी में बैठे रहते हैं। आइए जानते हैं एसी से होने वाले नुकसान। जैसे नंबर 1, साइनस और सर दर्द। वो लोग जो एसी में 4 घंटे से अधिक देर बैठते हैं, उन्हें साइनस होने का खतरा रहता है, क्योंकि ठंडी हवा म्यूकस ग्रंथि को कठोर बना देती है। नंबर 2, लगातार थकान। जब एसी का टेम्परेचर काफी लो रहता है तो शरीर को अपना तापमान मेंटेन रखने के लिए अत्यधिक काम करना पड़ता है, जिस वजह से शरीर में लगातार थकान बनी रहती है। नंबर 3, वायरल इन्फेक्शन। एसी में ज्यादा देर तक बैठने से लोगों को फ्लू, जुकाम और सर्दी हो सकती है। नंबर 4, आंखों का ड्राई होना। इससे आंखों में ड्राइनेस हो जाती है, जिससे आंखों में खुजली और तकलीफ बढ़ जाती है। इसके अलावा इससे कंजक्टिवाइटिस की समस्या भी हो जाती है। आंखों का लाल होना, चुभन व जलन, आंखों से पानी बहना आदि इसके प्रमुख लक्षण हैं। नंबर 5, त्वचा में रूखापन। इससे त्वचा में रूखापन आ जाता है और त्वचा की नमी खत्म हो जाती है। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी, प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।